वैसे यहाँ पर अपने पास है 70 वाट में फ्लड लाइट। अब देख सकते हैं 70 वाट का अपना फ्लड लाइट है। ये सब कलर में अवेलेबल है, वार्म वाइट, वाइट, ग्रीन, ब्लू, जो भी आपको चाहिए मिल जाएगा। और अब देख सकते हैं इसका थ्रो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। इसमें आपको सिर्फ और सिर्फ एक मेन कॉर्ड लगाना है और कुछ एक्स्ट्रा लगाना नहीं है। सिर्फ एक मेन कॉर्ड लगाएंगे, ये आराम से चलेगा। देख सकते हैं आप, बहुत ही करके लगाना है आपको। 70 वाट का फ्लड लाइट आपको मिल जाएगा 290 रुपये में। आपका रेट लगा देंगे 290 रुपये का। और अगर और थोड़ा बल्क में लेंगे, जैसे समझ लीजिए आप 2-3 डब्बा ले लेते हैं, तो उसमें आपका रेट और कम कर देंगे। चाँप का बात नहीं है, तो फटाफट से मैसेज करते रहिए।